देखो भाई, तुम सेक्सी और हम टैक्सी, ये नारा है हमारे टैक्सी चिकन जयपुर वालों का। तो फाइनली आज लग रही थी जोरों की भूख, तो फटाफट उठाई हमारी टैक्सी और भगते हुए आ गए टैक्सी चिकन। फिर देखा यहाँ है फैमिली डाइनिंग एरिया, घुसने ही वाले थे तो डर गए कि टैक्सी फाड़ के अंदर ना आ जाए। जाके देखा तो भैया सीट भी टैक्सी नंबर 9211 जैसी दिखती हैं। वहाँ पे जाके ऑर्डर किया हमने फाइनली चिकन लॉलीपॉप, धुआं उगलते हुए चिकन सीख कबाब और एक शानदार ग्रेवी वाला लिज्जतदार पापड़ से भी बढ़िया, जी हाँ, टेस्टी सा बटर चिकन। अब भैया खा खा के पेट बढ़ गया। तो देख क्या रहे हो, आओ ना, जल्दी से भूख लग रही है तो साथ खाओ ना। फटाफट से टैक्सी चिकन मालवीय नगर पधारो और चिकन का मजा उठा लो।